मुझे नहीं बनानी आती, बस फ्राई वाला जितना भी काम है वो मैं खुद करता हूँ। अब देखते हैं ये कैसी बनती है, जैसे भी बनेगी। पैर लगाने लगे हैं तो अब दूसरी साइड पे लेके जाने लगे। इसमें भी पानी है, ऑयल में पानी पानी आ रहा है। असल में ये फ्रिज में पड़ी रही थी ना, तो वो साफ तो हो गई और वो जो नमी है पानी है वो जमा हो गया। अभी पानी ख़त्म हो जाएगा तो ऑयल का कलर जब निकल आएगा, ब्राउन हो जाएगी, तो फिर हम इसको निकालेंगे, खाने के लिए तैयार होगी। लेकिन अभी ये हल्कियाँ हो जाएगा तो फिर इसकी जो है ना, ये जो फ्लेम है वो हल्का कर देंगे। अभी फुली है, आप देख रहे हैं ऐसा ऐसा तैयार होने की तरफ जा रही है। पानी ख़त्म हो रहा है, ऑयल निकल रहा है। ये उसके बाद हम देखते हैं कि क्या बनता है। कम से कम 3-4 मिनट तो इसको पकाना चाहिए इस साइड को, उसके बाद फिर दूसरी साइड पकानी चाहिए। ये देखिए अभी पानी निकल रहा है, ये जो आवाज़ें आ रही है ये पानी है, जो नमी है वो निकल रही है। निकलेगी तो उसके बाद जाके ये अच्छी हालत में आएगी। ये देखेंगे तो हर थोड़ी देर बाद शायद चेंज कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो ये जल जाएगी। इसलिए इसको थोड़ी देर बाद शायद चेंज करनी चाहिए। अब देखिए जी, ये तैयार होने के नज़दीक है। अभी ये हल्की हल्की ब्राउन होने लगी है। इसमें 2 तरह की हमने बनवाई थी, एक बोनलेस और जो उसमें से बोन बची थी दरमियान वाला कांटा, तो वो उसने ये हम लोग दे दिया था। कहा था कि ये भी इस्तेमाल कर लेना, ये ज़ाया तो नहीं करना ना। तो इसके ऊपर जो थोड़ा बहुत है कांटे अलग हो जाएंगे तो उससे अलग हो जाएगा। लेकिन जो दूसरे पीस है तो दोनों साइड से उसने बोनलेस करके दिए थे। मैंने तो कहा था कि हमने फिंगर फिश बनानी है, तो वो कहता जी आप मल्ली ले लें या अभी ये जो है फिंगर फिश वाली चाहिए, फिंगर बनानी है बोनलेस। इसका जायका देखते हैं कैसे बन रहा है। राहु को इस्तेमाल किया, वो भी अच्छी है और टेस्ट भी अच्छा है। अब इसका देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है। हम जब तैयार हो जाएगी तो फिर हम चेक करके आपके साथ शेयर करेंगे इसका जायका कैसा है। कितना पीस बन रही है जी, बना रहे हैं। अभी हल्का आज हल्की कर दें, क्योंकि अब पानी इसमें से ख़त्म होने को है। ये स्लो कर दिया है, इसके बाद ये ऐसा पकती रहेगी। इसके दौरान हम चेक तो नहीं, तकरीबन ब्राउन हो गई है और तैयार होने को है। अगर तो हम बस 1-आधा मिनट और खड़ी रहे तो ये तैयार हो जाएगी। बहुत मज़े की बनी है, टेस्टी बनी है।
बोनलेस की मछली है और इसमें बिल्कुल कांटे नहीं होते, इतना सा भी नहीं हो सकता। और अभी मैं खाने वाली हूँ, बहुत ही यमी लग फिश तो मुझे बहुत ही यमी लगती है अंदर से, देखने से पता नहीं अंदर से कैसी होगी, अंदर से लगता है अच्छी है, यमी है। आप क्या कर रहे हो? मैं तो खा रही हूँ, आपको क्या हो? मुझे भी दो ना। अच्छा ठीक है, मैं देती हूँ, 1 मिनट आपके लिए ले तो दूँ। अच्छा ठीक है, चलो जल्दी जल्दी मैं अब इसके लिए चटनी लगाओगे? हाँ ठीक है, तुम्हारा फेस इतना नहीं है, तुम्हारा इतना नहीं है, बात करो ना। अच्छा खा गए सारे, मैंने नहीं तुम्हें देना, अब मेरी बारी है, तो खा के दिए। कितना खराब, खाओगे तुम? नीचे भी अपने बाहर पीछे करा भी हमने, हमारे कपड़े डाले मैंने, खाना खा लो फिर जाओ, मैं चली जाऊँ, अरे खाना खाओ फिर बाहर जाना, मुझे जाना है, तुम पहले खाओ, बहुत यम्मी है। डॉल से पूछो कैसी है, उससे बातें करती रहो ना, मछली कैसी है, वो बड़ी अच्छी है, मैंने और खानी है। फिश कैसी है? बहुत अच्छी है। और खाओगी? खाओ उसका दो। मैंने सूटकेस भी लेना है। प्यारी लग रहा है, बहुत सुंदर। चलो बैठो, सिट डाउन, ओके। चल अब हमारी बारी है, चलो खाते हैं। तुम्हें तो अच्छी नहीं लगती? आप कैसे बनाते बोलते थोड़ा सा? ये देखिए इतनी सी ऐसी बोतल पड़ी है, तो मैं सोचा कि पी लेती हूँ। हमने पी ली थी ना बिल्कुल, थोड़ी सी मैं पी लेती हूँ। आप इस वीडियो को आपको ये व्लॉग कैसा लगा जरूर कमेंट्स में बताना। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, थोड़ा चुप करें, और आप ये भी बताना कि आपको हमारा कौन सा पार्ट क्या जरूर से बताना, और इस वीडियो को लाइक करें, भूलना ना। पहले भी लोग होता है ना, ज़्यादातर होता है वो भूल जाते हैं करना, लेकिन आप ना भूलना, ठीक है। अल्लाह हाफिज़। डॉल से भी करवाओ लाइव। चलो अल्लाह हाफिज़ करो।